अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? ठीक हैं? गज़ला फूड सीक्रेट में खुशामदीद। आज जो रेसिपी मैं लेके आई हूँ वो मैं कबाब बनाऊंगी। इसके लिए मुझे एक अदद मैंने दाल ली है कटोरी, और चने की दाल ली है मैंने, ये मूंग की दाल ली है, और हरी मिर्च ली है मैंने, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, 3 अदद मैंने आलू लिए जो मैंने वो पीस लिए हैं, धनिया लिया है, पुदीना लिया है, 1 अदद मैंने लीमू लिया है, और सूखे मसाले लिए हैं, गरम मसाला लिया है, जीरा पाउडर जीरा लिया है, और इसके अलावा नमक है, लाल मिर्च है, हल्दी है, धनिया है सूखा। जी अभी मैंने ये दाल पीस ली थी और बॉईल कर दी थी। अभी हम इसको पीसेंगे। जी मैंने बिल्कुल मसाले पीस लिए, ये दाल मैंने पीस ली है, एक बॉल में उठा उसमें डालूंगी। दाल चली गई देखें जी, मैंने मिक्स कर दिया मसाला। अब हम कबाब बनाएंगे। और मैंने ये ब्रेड लिए जो कि मैंने पीस दिया है, मैंने इसको पीस दिया। अभी बढ़ाएंगे थोड़ी सी। ये देखें जी।